الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال تعالى وقليل من عبادي الشكور إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على قبر محمد في القبور سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللہ رب العزت نے ہم پر بہت زیادہ احسانات فرمائے بہت زیادہ کرم فرمائے اگر ہم ساری زندگی اس کا شکر ادا کرتے رہیں تو شکر ادا نہیں کر سکتے اللہ جل شانہ کو کسی نے پہچاننا ہو کسی نے دیکھنا ہو تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں وفی انفسکم افلا تبصرون اپنے آپ کو دیکھ لو ویسے تو اللہ کی بہت ساری نعمتیں ہیں زمین آسمان سورج چاند ستارے پہاڑ سمندر دریا اور ہر قسم کی زمین کے اندر جتنی مخلوقات اللہ پاک نے انسانوں کے لیے پیدا فرمائی لیکن دور جانے کی ضرورت نہیں آسمانوں پہ جانے کی ضرورت نہیں چاند ستارے دیکھنے کی ضرورت نہیں اللہ فرماتے ہیں وفی انفسکم افلا تبصرون اپنے آپ کو دیکھ لو تمہاری آنکھیں کس نے بنائی اور کیسے بنائی اور تمہاری آنکھیں کتنا کام کرتی ہیں دماغ کتنا کام کرتا ہے اپنے کانوں کو دیکھ لو ہاں ولسانا وشفتین اور اپنے ہونٹوں کو دیکھ لو اور زبان کو دیکھ لو زبان کیسے بولتی ہے اور کتنے کام کرتی ہے آپ سامنے کوئی چیز پڑی ہو آپ نے چیک کرنا ہو یہ کیا چیز ہے تو زبان ہی ذائقہ چکھ کے بتائے گی ناک نہیں بتا سکے گا کان نہیں بتا سکے گا ذائقہ دینے والی چیز زبان ہی ہے اب کان کے ساتھ لگائیں آپ کو ذائقہ نہیں آئے گا ہاتھ کے ساتھ لگائیں آپ کو ذائقہ نہیں پتہ چلے گا زبان سے لگائیں گے پتہ چلے گا کڑوا ہے یا میٹھا ہے اسی طرح کان آپ کو سونگ کے نہیں بتا سکتے ہاتھ آپ کو سونگ نہیں سکتے ناک ہی سونگ کے بتائے گا اس کی خوشبو کیسی ہے بدبو ہے یا خوشبو ہے اسی طرح جب دماغ جو دماغ کام کر سکتا ہے وہ کوئی چیز کام نہیں کر سکتی دماغ کا کام ہے سوچنا آپ کو اچھے اور برے کی تمیز کر کے بتانا یہ اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے اسی طرح کانوں کا الگ اپنا الگ کام ہے بہت سے لوگ آپ نے ایسے دیکھے ہیں جن کے کان تو ہوتے ہیں کان کے اندر سماعت نہیں ہوتی سن نہیں سکتے ہاں جی اسی طرح بہت سے لوگ بول نہیں سکتے زبان ہوتی ہے بول نہیں سکتے آنکھیں ہوتی ہیں دیکھ نہیں سکتے اور بہت سی ایسی اللہ پاک نے ہمیں نعمت عطا فرمائی اللہ فرماتے ہیں وفی انفسکم افلا تبصرون مجھے اپنے آپ کو دیکھو مجھے پہچان لو گے اللہ جل شانہ کی بہت سی نعمتیں ابھی ہم صبح سے اٹھتے ہیں جب کھانا کھاتے ہیں تو جب نوالہ کھاتے ہیں بہت سے ایسے لوگ آپ دیکھ لیے کہ وہ روٹی نہیں کھا سکتے چبا نہیں سکتے ان کے دانت کام نہیں کرتے جس کے دانت کو درد ہو پوری رات سو نہیں سکتا جس کے دانت کو درد ہو جس کے کان کو درد ہو پوری رات سو نہیں سکتا اللہ جل شانہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سلامت دانت عطا کیے اور دانت جب چباتے ہیں پھر نوالہ آگے جاتا ہے نوالہ اللہ سے پوچھتا ہے اللہ کہ میں اس کی صحت کا سبب بنوں یا اس کی بیماری کا سبب بنوں پھر اللہ جل شانہ کے حکم سے نوالہ آگے جاتا ہے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو نوالہ آگے نہیں ان کا گلا خراب ہے آگے نوالہ نہیں جا سکتا ان کے تو اللہ جل شانہ کا کرم ہمارے اوپر یہ ہوا
खैर व अफीयत के साथ हर चीज़ हम खाते हैं, हर चीज़ हम पीते हैं, फिर अंदर और मशीनें लगी हुई हैं, अंदर मैदा लगा हुआ है, मैदा फिर उस नवाले को टुकड़े टुकड़े करता है, छोटे छोटे उसके पीस करता है, फिर जिसको जहाँ पे जिस फिर अलग आगे मशीन बनी हुई है, फिर वो मीठे को अलग करती है, फिर फीके को अलग करती है, फिर इसी तरह हमारे जिस्म की ग़ज़ा अलग बनती है, खून बनाने वाली अलग मशीन है और खून साफ़ करने वाली अलग मशीन है, बहुत सी मशीनें अंदर लगी हुई हैं। अस्पतालों में जाएँ पता चलता है और कहते हैं जी गुर्दे वाश कराओ। गुर्दे का क्या काम है? वो पूरे जिस्म के खून को साफ़ करता है। जिसके गुर्दे काम करना छोड़ दें, फिर डॉक्टर कहते हैं कि मशीनों के ज़रिए से खून साफ़ कराओ। एक दफ़ा साफ़ कराओ 50,000 रुपया लग जाता है। हाँ जी, ये गुर्दों का काम, अल्लाह पाक ने हमारे जिस्म के अंदर मशीनें लगाई हुई हैं, कोई रोटी हज़म करने वाली, कोई खून बनाने वाली, कोई शुगर को अलग करने वाली, शुगर को कंट्रोल करने वाली, और इसी तरह बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो फालतू चीज़ों को अलग करके पेशाब के ज़रिए से खारिज कर देती हैं। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो पेशाब नहीं कर सकते, जिनका पेशाब बंद हुआ होता है, नलकियाँ लगी होती हैं, थैलियाँ लगी होती हैं, तो अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने हमें हर बीमारी से हमारी हिफाजत फरमाई। और इसी तरह बहुत से ऐसे लोग हैं, आपने देखा होगा, जिनके घुटने काम नहीं करते, घुटनों में तकलीफ़ होती है, दर्द होता है, खड़े होते हैं बैठ नहीं सकते, बैठते हैं तो खड़े नहीं हो सकते, ख़ास तौर पर जब पेशाब करते हैं या नमाज़ पढ़ते हैं उस वक्त कितनी तकलीफ़ होती है, तो अल्लाह का शुक्र है अल्लाह पाक ने हमारे घुटनों को सही सलामत और सही काम करने वाला बनाया। इसी तरह बहुत से लोग हैं जिनके हाथ नहीं होते, काम नहीं कर सकते, और इसी तरह बहुत से लोग जिनके बाजू काम नहीं करते, बाजू में तकलीफ़ होती है, कमर में तकलीफ़ है, मोरे काम नहीं करते जी, बैठ नहीं सकते, बहुत से ऐसे मरीज़ आप देखे होंगे साल हा साल हो गए लेटे हुए हैं। तो अल्लाह जल्ला शानु फरमाते हैं वफ़ी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, ऐ मेरे बंदे अपने आप को देख ले, मैंने तुझे सही सलामत पैदा किया, वत्तीन वज़ैतून वतूर सिनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन तरीके से खूबसूरत अंदाज में पैदा फरमाया। तो ये किसकी नेमतें हैं? अल्लाह की नेमत। किसकी नेमतें हैं? अल्लाह की नेमतें। हमने अल्लाह से आंखें नहीं मांगी, अल्लाह ने हमें दे दी, हमने दिमाग नहीं मांगा। अब देखिए ना, बहुत से ऐसे लोग बाहर फिर रहे होते हैं बिल्कुल सही सलामत, उनके कान भी सही, हाथ भी सही, पाँव भी सही, सारा कुछ सही, एक दिमाग का पुर्जा थोड़ा सा ढीला अल्लाह कर देते हैं। हाँ, वो दीवारों को पत्थर मार रहा होता है, खम्भों को लाते मार रहा होता है, लोग उसको पत्थर मार रहे होते हैं, वो लोगों को गालियाँ दे रहा होता है, क्यों भाई? दिमाग थोड़ा सा आगे पीछे कर दिया बस, तो हमारा दिमाग बिल्कुल बराबर अल्लाह ने कर दिया। ये किसकी नेमत है? अल्लाह की नेमत। तो उसका शुक्र अदा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? अल्लाह फरमाते हैं, देखें अभी हम जो लोग बिजली इस्तेमाल करते हैं, तो अल्लाह जल्ला शानहु क्या करते हैं, 2 महीने बाद वाटर वाले क्या करते हैं, बिल भेज देते हैं, हाँ जी ये आपका बिल है, चाहे बिजली हो ना हो बिल आ जाता है। जो लोग गैस इस्तेमाल करते हैं, गैस वाले बिल भेज देते हैं, मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल का बिल आ जाता है, फ़ोन का बिल आ जाता है। और हम सुबह जब उठते हैं, सूरज निकलता है, इतना बड़ा सूरज पूरी दुनिया को रोशन करता है, हाँ जी, ठंडी हवा चल रही होती है, वो हमें हमारी ज़रूरत है, सूरज हमारी ज़रूरत है, फसलें हमारी ज़रूरत हैं, और इसी तरह रात को चांद हमारी ज़रूरत है, सितारे हमारी ज़रूरत है, रात का अंधेरा हमारी ज़रूरत है, बारिश हमारी ज़रूरत है, ये सारी नेमतें अल्लाह पाक देते हैं और वक्त पे देते हैं। अल्लाह जल्ला शानहु वक्त पे सूरज निकालते हैं और वक्त पे ग़ुरूब करते हैं, इसी तरह अल्लाह जल्ला शानहु वक्त पे बारिशें बरसाते हैं, कहाँ कहाँ बारिश बरसानी है अल्लाह जल्ला शानहु को पता है, और कितनी बरसानी है अल्लाह को पता है, हवा कितनी चलानी है अल्लाह को पता है, कहाँ नहीं चलानी, कहाँ काम करनी है अल्लाह जल्ला शानहु को पता है, अल्लाह उस तरीके से हवा चलाते हैं, और हमें हवा कितनी ज़रूरत है अल्लाह को पता है। तो अल्लाह जल्ला शानहु हमारी सारी चीज़ों का बंदोबस्त फरमाते हैं, हर चीज़ का इंतज़ाम फरमाते हैं, हाँ जी, खाना कहाँ खाना है, किसने खाना है और कितना खाना है, अल्लाह जल्ला शानहु पहुँचाते हैं हर बंदे को। अब आप देखें, हम तो कहते हैं जी हम कमाते हैं तो खाते हैं, अब दुनिया में देखें कितने लोग बीमार हैं, अस्पताल भरे पड़े हैं, अस्पताल भरे पड़े हैं, तो अस्पताल वाले खाते नहीं, मरीज़ लोग खाते हैं कि नहीं खाते, मरीज अल्लाह उनको खिला रहा है। जेलों में जाएं, जेलें भरी पड़ी हैं, जेल वाले खाते हैं कि नहीं खाते, अल्लाह उनको खिला रहे हैं। दुनिया में कितने पागल लोग हैं नहीं कमा सकते, अल्लाह उनको खिला रहा है। कितने लोग बच्चे हैं जो कमाते नहीं हैं, अल्लाह उनको खिला रहा है। कितने बड़ी उम्र वाले लोग हैं जो कमा नहीं सकते, अल्लाह उनको खिला रहा है। थोड़े से लोग कमाने वाले वो कहते हैं जी हम पूरी दुनिया चला रहे हैं, हाँ जी, रिज़्क़ कौन देता है? रिज़्क़ कौन देता है? अल्लाह जल्ला शानहु देता है। जो कमा रहे हैं उनको भी अल्लाह देता है, जो नहीं कमा रहे उनको भी अल्लाह ही देता है। तो जो लोग अल्लाह जल्ला शानहु की ज़ात पर यकीन करते हैं कि अल्लाह हमें अल्लाह हमारा राज़िक़ है, अल्लाह हमारा मालिक है, अल्लाह हमारा खालिक है,
अल्लाह हमारा राजिक है, मुश्किल कुशा है, हाजत रवा है, सारी मुश्किलों को हल करने वाला। जब भी हम मुश्किल में फंसते हैं, बाज़ लोग कहते हैं अल्लाह हमें नज़र नहीं आता, लेकिन हकीकत यह है, हकीकत यह है कि जब कोई भी नज़र नहीं आता उस वक्त अल्लाह नज़र आता है। जब हम देखते हैं ना कोई मुसीबत तकलीफ़ आ गई, फिर हम क्या करते हैं, किसी रिश्तेदार के पास जाते हैं, भाई के पास जाते हैं, भाई मुझे इतना पैसा चाहिए, फलां चीज़ चाहिए, वो कहता है जी मेरे पास तो नहीं है। दूसरे के पास जाते हैं, तीसरे के पास जाते हैं, फिर डॉक्टर के पास चले गए, डॉक्टर कहता है जी इसको बड़े अस्पताल के पास, बड़े अस्पताल में ले जाओ, बड़े अस्पताल वाले कहते हैं जी हमारे बस से बाहर है, इसको किसी और जगह ले जाओ, इसको लाहौर ले जाओ, इसको पेशावर ले जाओ, वहाँ से घूम फिर के आते हैं, सारे डॉक्टर कहते हैं जी हमारे बस से बाहर है, इसको घर ले जाओ, इसकी खिदमत करो, उसको जो कहता है खाओ, जो कहता है इसको ला कर दो। फिर हम क्या कहते हैं, अब अल्लाह जी तू ही है, क्या कहते हैं, अब अल्लाह की तू ही है। आखिर में हम कहते हैं अल्लाह तू ही है, तो पहले कौन था, पहले भी अल्लाह ही था, लेकिन हमारी तवज्जो उस तरफ नहीं जाती। अल्लाह जल्ला शान पहले भी अल्लाह है, बाद में भी अल्लाह है, शिफा पहले भी अल्लाह ने देनी है, किसी डॉक्टर ने नहीं देनी, बाद में भी अल्लाह ही ने देनी है। बहुत से लोग आपने ऐसे देखे हैं जो बिल्कुल बिल्कुल मरने के करीब होते हैं, हम सब जो सा वो हौसला हार चुके होते हैं, भाई ये मरने वाला है, अल्लाह जल्ला शानु मौत के नक्शों में उसको ज़िंदगी अता फरमा देते हैं, मौत के नक्शों में ज़िंदगी अता। बहुत से लोग ऐसे ठीक ठाक, पता नहीं चलता ये भी मरेगा, पता नहीं चलता, अभी हम कहते हैं अभी मेरे पास बैठा हुआ था, अभी बातें कर रहा था, मर गया जी, कुछ भी नहीं, मर गया। तो अल्लाह जल्ला शानु सब कुछ देने वाले, ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में, मौत अल्लाह के हाथ में, सेहत बीमारी अल्लाह के हाथ में, नफ़ा नुकसान अल्लाह के हाथ में, इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में। जो इंसान अल्लाह जल्ला शानु की ज़ात पे यकीन करता है, अल्लाह जल्ला शानु का शुक्र अदा करता है, अल्लाह उसको नेमतों को बढ़ा देते हैं। मैं अर्ज़ कर रहा था रोज़ाना सूरज निकलता है, धूप देता है पूरी दुनिया के अंदर, तो उसका बिल कितना आता है उस, अभी रात को हम छोटी सी लाइट जलाते हैं यहाँ पर, इतनी रोशनी तो उसकी नहीं होती जितनी अब सूरज की है, उसका बिल आता है कि नहीं आता, सूरज का भी बिल है, चांद का भी बिल है, लेकिन उसका बिल क्या है, अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह हम तो नेमतें इस्तेमाल करते हैं, इसका बिल क्या है, अल्लाह फरमाते हैं ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, मेरे बंदे मेरा शुक्र अदा कर दो, मेरे बंदे क्या करो, मेरा शुक्र अदा कर दो। तो अल्लाह ख़ुद ही फरमाते हैं वकलीलुम मिन इबादी शकूर, बहुत थोड़े लोग शुक्र करने वाले हैं, बहुत थोड़े लोग शुक्र अदा कर, ऐसी बात है कि नहीं, बहुत थोड़े लोग शुक्र अदा करने वाले, ज़्यादा लोग अल्लाह की नाशुक्री करने वाले हैं। ये आज हम सुबह शाम परेशान फिरते हैं कि फ़लाँ चीज़ में कमी है, रिज़्क में कमी है, महंगाई है, फ़लाँ है, फ़लाँ है, इसकी वजह क्या है, हम अल्लाह के नाशुक्र हैं, अल्लाह की इतनी नेमतें। आप देखें पहले ज़माना के अंदर, कुछ वक्त पहले की बात है, जो पुराने लोग हैं उनको याद भी होगा, कुछ वक्त पहले की बात है, जब बिजली नहीं हुआ करती थी, ये गाड़ियाँ नहीं हुआ करती थी, तो ये बड़े बड़े बादशाहों के घर के अंदर, जो आजकल हम गरीब लोग हैं, गरीबों के घर के अंदर एक बटन दबाओ पंखा चल जाता है, आराम सुकून से बैठ के मज़े से सोए रहो, मज़े से बैठे रहो, एक ज़रा से वो बल्ब ऑन करो वो बल्ब चल जाता है। इसी तरह और कोई गरीब ऐसा नहीं जिसके कपड़ों के ऊपर पेमेंट लगा हो, साफ़ सुथरे ऊपर से लेकर नीचे तक एक ही रंग के कपड़े होते हैं। पहले ज़माने के अंदर बड़े बड़े बादशाहों के घर ऐसा नहीं था, ऐसी सवारियाँ नहीं थी, ऐसी गाड़ियाँ नहीं थी, ऐसे मोटरसाइकिल नहीं थे, ऐसी साइकिलें नहीं थी, और ऐसे हम उनके पास कपड़े नहीं थे, ऐसे रंग बिरंगे खाने नहीं थे। कुछ अर्सा पहले की बात है कि हम इस तरह ये लोग खाया नहीं करते थे जिस तरह आजकल हम खाते हैं, हम तो नखरे करते हैं, ये मैंने नहीं खाना, वो खाना, वो नहीं खाना, ये खाना, तो फिर भी एक एक दस्तरखान के ऊपर कितनी कितनी नेमतें पड़ी होती हैं। तो ये अल्लाह जल्ला शानु की सारी नेमतें हैं, तो इसका बिल क्या है, अल्लाह फरमाते हैं मेरा शुक्र अदा करो, क्या करो, मेरा शुक्र अदा करो, हर नेमत का शुक्र अदा करते रहेंगे। अल्लाह जल्ला शानु फरमाते हैं, जो आदमी फरमाया सुबह सुबहानल्लाह व बिहम्दी सुबहानल्लाह अलअज़ीम, ये 100 मरतबा पढ़ ले, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना है, सुबहानल्लाह कहना अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना है, अल्हम्दुलिल्लाह कहना अल्लाह की नेमतों का शुक्र है, अल्लाहु अकबर कहना अल्लाह की नेमतों का शुक्र है। सूरज को आदमी किसी वक्त देखे गौर से, ये अल्लाह की नेमत है, किसके लिए बनाई, मेरे और आपके लिए बनाई, तो इसका हम कभी शुक्र अदा किया नहीं अदा किया, कभी आंखों पर अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह तुझे सही सलामत आंखें दी हैं, नहीं शुक्र अदा किया। मुझ समेत बहुत से ऐसे लोग हैं जो अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते, अपने हाथों पर अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते, अपनी आंखों पर, अपने दिमाग पर अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। सुबह खैरियत के साथ उठ के कोई बुरी खबर नहीं मिली, ये अल्लाह तेरा शुक्र है, रात को सो गए, अल्लाह तेरा शुक्र है। बहुत से लोग सो नहीं सकते, उनको तकलीफ होती है, दिमाग में तकलीफ़ है, सर में दर्द है, कानों में दर्द है, पेट में दर्द है, बच्चे रो रहे हैं, तकलीफ है, सो नहीं सकते, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मज़े से हमें सुलाया, मज़े से उठाया,
सुबह उठ के गर्म गर्म नाश्ता खिलाया, दिन को जब वक्त हुआ गर्म खाना खिला दिया, ठंडा पानी पिला दिया, हर हर नेमत पे अल्लाह तेरा शुक्र। फरमाया जो आदमी, अल्लाह फरमाते हैं ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, जो आदमी शुक्र अदा करता है मैं उसकी नेमतों को बढ़ा देता हूँ। बहुत से लोग कहते हैं उस्ताद जी हमें तवीज़ दें, कोई बरकत हो जाए, कोई माल में बरकत हो, कोई कारोबार में बरकत हो। कारोबार में बरकत का सबसे बेहतरीन वजीफ़ा जो अल्लाह ख़ुद बता रहे हैं कि जो आदमी शुक्र अदा करेगा उसकी नेमतों को मैं बढ़ा दूँगा, उसकी नेमतों को बढ़ा दूँगा। आज तक हमने जो ना शुक्री की उस पर हम अल्लाह से तौबा करते हैं, क्या करते हैं जी, तौबा करते हैं। आज के बाद जो भी सुबह शाम रोज़ाना हम जितनी अल्लाह की नियमतें इस्तेमाल करेंगे अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे इंशाल्लाह। सारी नियत करते हैं ना, जब आदमी देखिए सोया होता है उस वक्त ये सोच रहा होता है कि कोई नियमत इस्तेमाल नहीं कर रहा, फेफड़े सांस ले रहे कि नहीं ले रहे, रात को सांस ले रहा होता है इंसान ना, सांस अल्लाह रोक दे कुछ चला सकता है, अगर अल्लाह सांस रोक दे कुछ चला सकता है, नहीं चला सकता। सांस चल रही है और हम सोए हुए और हमें पता ही नहीं, हमारे पेट के अंदर जो हम खाना खा के सोए, पेट के अंदर मशीनें चल रही हैं, खाने को हजम कर रही हैं, वो अपना काम कर रही हैं, गुर्दा अपना काम कर रहा है, वो खून साफ करता जा रहा है, लबलबा अपना काम कर रहा है, शुगर को कंट्रोल करता जा रहा है, हर चीज़ अपना काम कर रही है, मशीनें हमारे अंदर चल रही हैं और दिमाग अपना काम कर रहा है, हाथ पांव अपना काम कर रहे हैं, ये सारी अल्लाह जल्ला शानहू ने हम सोए भी इस्तेमाल कर रहे हैं, जागते हुए भी इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी हम यहाँ से मस्जिद घर से मस्जिद तक आए, रास्ते में कदम किसने उठाए, अल्लाह ने उठाए। बहुत से ऐसे लोग चल नहीं सकते, या कोई वसाखियों से चलता है, या कोई व्हील चेयर पर चलता है, या चल ही नहीं सकते, लेटे हुए हैं, तो अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने अपने घर में आने की तौफीक नसीब फरमाई, कलमे की पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाई, जुमे के लिए हाजिरी करने की तौफीक नसीब फरमाई। अल्लाह जल्ला शानहू की जितनी नेमतें, अल्लाह फरमाते हैं कि अगर तुम मेरी नेमतों को शुमार करना शुरू करो, गिनना शुरू करो कि अल्लाह की कितनी नेमतें, गिन नहीं सकते, गिन नहीं सकते। अपने आप के अपने सर से लेके पांव तक हम गिनना शुरू करें, ये बाल किसने लगाए और बाल सही सलामत किसने लगाए, कोई बीमारी नहीं बालों के अंदर, कोई खुश्की नहीं, कोई तकलीफ़ नहीं, कोई मुसीबत नहीं, अल्लाह ने बाल लगाए, उसके ऊपर चमड़ी लगाई, उसके अंदर दिमाग दिया, उसके अंदर हड्डी लगाई, वो कान लगाए, कानों के अंदर समाध दी और सही सलामत खूबसूरत कान लगाए। किसी का कान टेढ़ा हो, किसी का कान ख़राब हो, टूटा हो, लोग उसको कैसी नज़र से देखते हैं, किसका नाक ख़राब हो लोग उसको कैसे देखते हैं, किसी के हाथ ख़राब हो लोग उसको क्या बोलते हैं, कुछ ठीक चल ना सकता हो। अभी मुझे कल एक बंदे का फ़ोन आया तो कहता जी मेरी बहन को उन्होंने तलाक दे दी 15 दिन बाद शादी हुई 15 दिन, क्यों कि वो थोड़ी चलने में उसकी लंगड़ा हटाती है, महसूस नहीं होती लेकिन थोड़ी सी लंगड़ा चलती है, थोड़ी सी लंगड़ा चलती है। अब देखिए ये अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत, हमारे दोनों पाँव बराबर, हम सीधा चलते हैं, देखने वाले को महसूस नहीं होता कि हम टेढ़ा चल रहे हैं, लंगड़ा होकर नहीं चल रहे, सीधे चल रहे हैं, अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत। तो ये अल्लाह जल्ला शानहू की इतनी नेमतें सुबह शाम दिन रात हम इस्तेमाल करते हैं, कभी शुक्र अदा नहीं किया। अल्लाह फरमाते हैं वकलील मिन इबादी शकूर, बहुत थोड़े लोग शुक्र अदा करने वाले। ये अल्लाह ने इस इलाके में अल्लाह अपना घर बनाया, हमें जुमे पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाई, ये भी अल्लाह की नेमत, ये भी अल्लाह की नेमत। और आज मैं यहाँ बैठा हूँ जुमा पढ़ाने के लिए, आप बैठे हैं पढ़ने के लिए, तो एक वक्त ऐसा आएगा, हमने ये शुरू कर दिया, एक वक्त ऐसा आएगा यहाँ कोई और बैठ कर पढ़ा रहा होगा, मैं आगे चला जाऊँगा अल्लाह के पास, और यहाँ बैठ के पढ़ने वाले भी आगे अल्लाह के पास चले जाएंगे, पढ़ने वाले भी और आ जाएंगे, ऐसा होता है कि नहीं होता। आज एक गया, कल दूसरा गया, परसों तीसरा गया, और ये जुमा पढ़ने वाले भी और आ जाएंगे, पढ़ाने वाले भी और आ जाएंगे, हम कब्रों में चले जाएंगे, लेकिन हमें सवाब मिलता रहेगा इंशाल्लाह, क्योंकि हमने शुरू किया नेकी का काम। अल्लाह जल्ला शानू की से उम्मीद है जब तक ये इस मस्जिद में जुमा होता रहेगा क्या तक, अल्लाह जल्ला शानू बराबर हमें सवाब अता फरमाते रहेंगे। लेकिन जो आदमी फरमाया, जो आदमी जवानी में इबादत करता है और जब बूढ़ा हो जाता है तो वो इबादत नहीं कर सकता, अल्लाह जल्ला शानू उसकी इबादत का सवाब इसी तरह लिख देते हैं। एक आदमी रोज़ाना 10 रकात नफल पढ़ता है, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है उसको कोई बीमारी कोई तकलीफ़ की वजह से भी नफल नहीं पढ़ सकता, लेकिन फरिश्ते लिख देते हैं, कहते हैं जी इसने इसका टाइम है इस वक्त पढ़ने का, अब ये तकलीफ़ की वजह से नहीं पढ़ सकता, अल्लाह उसके खाते में लिख देते हैं। इसी तरह जो आदमी रोज़ाना पाबंदी से जिक्र करता है, नमाज पढ़ता है, लेकिन किसी वजह से अगर बीमारी की वजह से कोई बेहोशी की वजह से नहीं पढ़ सकता, उसका सवाब उसके खाते में लिख दिया जाता है। तो अल्लाह के ख़जाने में कमी नहीं है, हमारे मांगने में कमी है, हम अल्लाह से मांगते नहीं। इतना यकीन होता है कि हम किसी दोस्त के पास जाएंगे, किसी भाई के पास जाएंगे, वो हमें 100 रुपया दे देगा, इतना यकीन नहीं होता कि अल्लाह के सामने सजदा करेंगे वो दे देगा, ये बात है कि नहीं।
हमें दो नफल नमाज पढ़ के मांगने का यकीन नहीं और दूसरे भाई के पास जाने का यकीन है कि उसके पास होगा वो दे देगा। और अल्लाह इतना रहीम करीम, इतनी बड़ी उसने नेमत दी, करोड़ों अरबों रुपए की उसने नेमतें हमें दी, उसकी ज़ात पर यकीन नहीं, हालांकि उसके ख़जाने में कमी भी नहीं। वो कहता है मुझसे मांगो और मैं तुम्हें दूंगा, नहीं मांगोगे तो मैं नाराज़ होऊंगा। लोग कहते हैं कि हमसे ना मांगो हम खुश होंगे, हमसे मांगोगे तो हम नाराज़ होंगे। हम उनसे मांगते हैं जो नाराज़ होते हैं। तो हमारी नमाज़ों के अंदर इतनी जान नहीं, ताकत नहीं कि हम अल्लाह से मांग सकें। एक आदमी देखे ना, अब जिसने ये दीवारें बनाई हैं, क्या वो पढ़ा लिखा था? कोई अनपढ़ आदमी था, उसने दीवारें बना दी। अब मैं कहूँ जी मैं पढ़ा लिखा हूँ, उस्ताद जी आप पढ़े लिखे हैं जी, आप यहाँ दीवार बना दें, मैं नहीं बना सकता। तो ये सीखने वाला काम है, जिसने सीख ली उसने बना ली। तो हम अल्लाह से मांगना सीख लें, दो रकात नमाज नफल पढ़ें, अल्लाह से मांगें या अल्लाह हमें फ़लाँ चीज़ ज़रूरत है, फिर अल्लाह पाक कोई ना कोई रास्ता बना देगा। नहीं मिला दोबारा फिर पढ़ें, क्या पता हमारे नफल पढ़ने में कमी हो, दुआ मांगने में कमी हो, फिर पढ़ें या अल्लाह हमें फ़लाँ चीज़ ज़रूरत है, फिर पढ़ें। नहीं मिल रहा, जब तक नहीं मिलता उस वक्त तक पढ़ते रहें, अल्लाह से मांगते रहें, अल्लाह देगा। कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जो अल्लाह के ख़जाने में ना हो, हर चीज़ अल्लाह के ख़जाने में मौजूद, हमारे मांगने में कमी है, हमारे मांगने में कमी है। जो आदमी अल्लाह से मांगना सीख लेता है, अल्लाह जल्ला शानहू उसको लोगों के सामने मोहताज नहीं करते। जो लोगों से मांगता है अल्लाह उसको उसके फ़क्र को बढ़ा देते हैं, उसकी भूख को बढ़ा देते हैं। एक तो हमने आज इस जुमे में ये नियत करनी है, आज तक जो हमसे नाशुक्री वाली नेमत हुई, आज के बाद इंशाल्लाह हम अल्लाह का जल्ला शानहू की हर नेमत पर शुक्र अदा करेंगे, करेंगे इंशाल्लाह। सुबह उठेंगे अल्लाह तेरा शुक्र, रात को सोएंगे अल्लाह तेरा शुक्र, बीवी बच्चों को देख कर अल्लाह तेरे ये मैं इस काबिल नहीं था तू मुझे बीवी देता, तेरा शुक्र, और बच्चे देता था अल्लाह तेरा शुक्र, अल्लाह तूने इतना प्यारा घर दिया अल्लाह तेरा शुक्र, तूने इतना सूरज दिया अल्लाह तेरा शुक्र, खाना मुँह के सामने आ जाए और गर्म गर्म रोटी आ जाए, इस पर कितनी मेहनतें हुई हैं, तो अब तब आपके सामने आया अल्लाह तेरा शुक्र, हर हर नेमत पे अल्लाह तआला शुक्र। जो आदमी अल्लाह का शुक्र अदा करता रहेगा अल्लाह जल्ला शानू उसकी नेमतों को बढ़ाते रहेंगे। जो आदमी ना शुक्री करता है तो अल्लाह जल्ला शानू उसके ऊपर हाथ खींच लेते हैं। हमें ये तकिल्ला जाल मखरजा, जो अल्लाह जल्ला शानू पे तवक्कल करता है अल्लाह जल्ला शानू उसको वहाँ से रास्ता देते हैं जहाँ से उसको गुमान भी नहीं होता, जहाँ से गुमान भी नहीं होता। मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे थे अपने लश्कर को लेकर, तो आगे दरिया आ गया, समंदर आ गया बड़ा, तो पीछे से फिरौन की फौज आ गई। अब वो रास्ता तो बचा नहीं है भागने का, तो उनका अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल था, तो अल्लाह जल्ला शानू वहाँ से रास्ता दिया जहाँ से सोच भी नहीं सकते थे, वो पानी को यूँ खड़ा कर दिया, दरमियान में से रास्ता दे दिया। तो ये अल्लाह जल्ला शानू कर सकते हैं। तो हम अल्लाह जल्ला शानू की ज़ात पर यकीन करके हर नेमत किस से मांगनी है? अल्लाह से। अल्लाह ने सब कुछ दे दिया, फिर अल्लाह पाक इतने प्यार से पूछते हैं या अय्युहल इंसान, ये नहीं कहा या अय्युहल मुसलमान, नहीं कहा या ईमान वाले, नहीं कहा, हर इंसान को कहा या अय्युहल इंसान, ए इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, तुझे किस चीज़ ने मुझसे दूर कर दिया? जब वो कोई बच्चा नाफरमान हो जाए ना घर से, कोई बच्चा नाफरमान हो जाए, माँ बाप की बात ना माने, तो माँ बाप क्या कहते हैं? ओ मेरे प्यारे बच्चे, मेरे प्यार में क्या कमी थी, हर चीज़ मैंने तुम्हें ला के दी, मेरे प्यार में क्या कमी थी, तुझे कौन सा ऐसा बंदा मिल गया जो मुझसे ज़्यादा तुझसे प्यार करने वाला है? हम कहते हैं ना, तुझे कौन सा ऐसा बंदा मिल गया जो मुझसे ज़्यादा तुझसे प्यार करने वाला है? मैं तेरा बाप हूँ, मैं तेरी माँ हूँ, मैंने तुझसे जितना प्यार किया इतना कोई नहीं कर सकता। तो अल्लाह जल्ला शानहू फरमाते हैं कि सब कुछ मैंने तुम्हें दिया या अय्युह अल इंसान, मैंने सब कुछ तुम्हें दिया, मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, इतने करीम और इतने मेहरबान और इतने शफीक रब को छोड़कर तू किस चीज़ में पड़ गया? अब हम खुद सोचें, हम अल्लाह को भूल गए कि नहीं भूले? हर हाल में अल्लाह को भूल जाते हैं, खाना खाते हुए अल्लाह को भूल जाते हैं, पानी पीते हुए अल्लाह को भूल जाते हैं, और इसी तरह दुनिया की शादी गमी में और दुनिया के सारे रस्म और रवाज में अल्लाह को भूल जाते हैं। अल्लाह हमें नहीं भूलता, अल्लाह हमें हमारी आँखों को बंद नहीं करता, हमारे कानों को बंद नहीं करता, हमारे दिमाग को बंद नहीं करता, हमारे जो अंदर फेफड़े हैं वो इसी तरह चल रहे हैं, गुर्दे दिल काम कर रहे हैं और हर चीज़ इसी तरह काम कर रही है, वो हमें नहीं भूलता। अगर जब वो भूल गया तो सब कुछ बंद हो जाएगा। तो आज हम ये नियत कर लें, आज तक हमारी जितनी भी गलतियाँ कोताहियाँ होंगी उस पर हम अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं, और आज के बाद इंशाल्लाह हर नेमत पर अल्लाह तेरा शुक्र, अल्लाह तेरा शुक्र, अपनी ज़ुबान में, उर्दू में कहें, पश्तो में कहें, फ़ारसी में कहें, जिस भी ज़ुबान में कहें, या अल्लाह तेरा शुक्र, या अल्लाह, सारे तरह बोल दे, या अल्लाह तेरा शुक्र, या अल्लाह तेरी हर नेमत पर तेरा शुक्र,
तो अल्लाह के शुक्र अदा करने वाले बंदों में से हम बन जाएंगे। जो आदमी शुक्र अदा करता है अल्लाह जल्ला शानू उससे खुश होते हैं, उससे राज़ी होते हैं। अल्लाह जल्ला शानू हम सबको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। सुनते अदा फरमा लें जी।